में स्वागत है। आगे और फिर से नए अपडेट के साथ उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा विज्ञप्ति जारी की है। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के विज्ञापन संख्या दिनांक 17 सितंबर 2024 के विज्ञापित आशुलिपिक व्यक्तिक सहायक व अन्य पद हेतु विज्ञापन जारी किया था, जिसके लिए लिखित परीक्षा का आयोजन 8 दिसंबर 2024 को एकल पारी में आयोजित किया गया था। लिखित परीक्षा के आयोजन के बाद 31 जनवरी 2025 के द्वारा और आशुलेखन और टंकण की औपबंधिक श्रेष्ठता सूची आयोग द्वारा जारी कर दी गई थी और दिनांक 23 अप्रैल 2025 में उक्त टंकण एवं आशुलेखा परीक्षा 7 जून 2025 से प्रस्तावित की गई थी। अभ्यर्थी को सूचित किया जाता है कि उक्त टंकण एवं आशुलेखन परीक्षा निम्नवत निर्धारित की गई है। देहरादून में टंकण जो परीक्षा आशुलेखन परीक्षा होगी अब 16 जून 2025 को होगी और नैनीताल हल्द्वानी में 2 जुलाई 2025 को। और इसके लिए जो प्रवेश पत्र है वो 9 जून 2025 को आयोग की वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो जो परीक्षा 7 जून को होनी थी अब 16 और 2 जुलाई को होगी।